लेकिन आज एक बहुत ही बड़ी बैड न्यूज़ है। मानो वीवर ये था, यानी कि इसकी जो माँ थी ना, उसको कुत्तों ने मार दिया है। ये यार देखे ना, माँ माँ होती है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो वीवर आज के व्लॉग को करते हैं शुरू। तो वीवर अभी खाते हैं रोटी आ चुकी है, ये चेक करें, साथ मक्खन है। तो वीवर अभी चलते हैं अपने शहर की तरफ। वहाँ से मेरे जो कपड़े हैं वो सिलाई हो चुके हैं, उनको उठाते हैं। और आज है 15 अगस्त, यानी कि स्कूल भी ओपन हो चुके हैं और आज लड़के स्कूल भी जा रहे हैं तकरीबन 2 से 2.5 महीनों बाद। वो देखें वीवर, अस्सलाम वालेकुम। क्या है और तबीयत से बेटा मेरे कपड़े तुम्हारे तैयार हो चुके हैं, ये तैयार हो चुके हैं वीवर। ये कपड़े ये उठाते हैं यहाँ से। वीवर ये कपड़े तो तैयार हो चुके हैं, लेकिन मसला ये है कि मैंने इसको कहा था कि कॉलर लगाने हैं, इसने बैन लगा दिए। इसके कितने पैसे? जेडी तेरी मर्जी आवे ना बताओ ना। 800 रुपये। 800। आपका नाम? अदील मलिक। आदिल मलिक। तो वीवर सुना है कि पेट्रोल 5-10 रुपए सस्ता हो गया है, तो यहाँ से 200 का पेट्रोल डलवाते हैं और फिर चलते हैं। वेलकम बैक वीवर। तो वीवर अभी मैं वहाँ से वापस आ चुका हूँ, कपड़े मैं लेकर आ गया हूँ घर। लेकिन आज एक बहुत ही बड़ी बैड न्यूज़ है। बैड न्यूज़ ये है कि हमारी बिल्ली थी, उसके 3 बच्चे भी थे। बहुत ही अच्छी हमारी बिल्ली थी, आज 3 दिन से गायब है। मैं उसको ना बहुत ही ज़्यादा तलाश कर रहा हूँ। अभी भी मैंने ना यहाँ पर एक बिल्ली देखी और उसके पीछे ना मैं यहाँ पर आ गया हूँ, लेकिन वो कहीं भाग गई है। लेकिन जो हमारी बिल्ली के साथ मसला हुआ है ना, 3 दिन हमने यानी कि हर रोज़ रात को भी तलाश करते रहे, दिन को भी, कि शायद कहीं ना रात को वापस आ जाए, लेकिन फिर भी वापस नहीं है। उसके जो बच्चे हैं ना, वो हमारे साथ रात को सोते हैं, इतने छोटे हैं। और वो ना यानी कि 3 दिन से ना माँ की तलाश में थे कि कहीं चली गई है। कल हमें पता चला है कि हमारी जो बिल्ली है ना, वो बिल्ली को ना कुत्तों ने मार दिया है। अभी चलते उस जगह पर जहाँ पर कुत्तों ने उस बिल्ली को मारा है ना, वो बिल्ली भी मैं आपको दिखाता हूँ। वीवर उधर जाते हैं उससे पहले ना मैं आपको ये पानी दिखा देते हैं। ये चेक करें, ये पानी लगा हुआ है, ये लगा रहा है कज़न यहाँ पर पानी। ऊपर बादल भी बने हुए हैं, दुआ करें कि बारिश आ जाए। ये देखें, यहाँ पर खड़ा, यहाँ से बंद कर देते हैं इसको, गियर निकाल देते हैं, हैंड ब्रेक खींच लेते हैं। वो हाल तो मैंने नीचे रखे भी नहीं है, इसके साथ रखनी है ऐसी है। तो वीवर जो बिल्ली थी ना, वो इसी जगह पर थी जहाँ पर ना कुत्तों ने मारी है, लेकिन अभी वो मुझे मिल नहीं रही, क्योंकि किसी ने ना उठा लिया, कोई जानवर वगैरह आया है ना, उसने उठा लिया। क्योंकि 3 दिन गुजर गए थे, यहीं नहीं कि यहीं पर पड़ी थी। हम जब यहाँ आए ना देखने के लिए, तो यहाँ पर ना यानी कि मर गई थी। ये आप जगह देख रहे हैं, ये ना कुत्तों ने यानी कि यहीं पर मारी है। ये जगह देख रहे हैं, और ये देखें, ये देख रहे हैं, यहाँ पर आकर कुत्तों ने पकड़ी। यहाँ से भाग कर आ रही थी, ये साइड से भाग कर आ रही थी कि इन दरख्तों के ऊपर चढ़ूंगी या इस घर के अंदर जाऊंगी। तो ये ना कभी कभी यहाँ भी आती थी, लेकिन वो ना बच्चों के खाने के लिए ना कोई चीज़ें इकट्ठी करने के लिए ना यहाँ पर आई हुई थी। तो यहाँ से इसके पीछे ना कुत्ते लग गए हैं, 2 से 3 कुत्ते इकट्ठे। जब उसके पीछे है ना, एक कुत्ते के आगे ना बिल्ली यानी कि उसके मुकाबला कर सकती है, लेकिन वो 2-3 इकट्ठे हैं ना, तो वो वहाँ से भागी है। या इस अंदर जाने के लिए भागी थी कि यहाँ अंदर चली जाऊँगी, या जामुन का दरख्त है ना जम्मू का, इसके ऊपर चढ़ने के लिए भागी है। लेकिन कहते हैं कि जहाँ तक बड़ी मुश्किल से पहुँची है। ये आपको ना ये देखें, इसके वाल वगैरह भी पड़े हैं, बाल। तो जब यहाँ पर पहुँची ना, तो कुत्तों ने उसको पकड़ लिया और उसको मार दिया। फिर हमें पता नहीं चला, हमें ना 2 दिन बाद पता चला था। तो जब हम आए ना, तो यहीं पर पड़ी थी, भी नहीं आए यहाँ पर, क्योंकि मैं आया था दफनाने के लिए, तो उसको ना यहीं पर मिट्टी के अंदर दफन कर देता हूँ, लेकिन वो अब मुझे मिल नहीं रही। अच्छा चलो यार, वो तो मर चुके हैं, अब हम क्या कर सकते हैं। अब ना मैं आपको इसका बच्चे दिखा देता हूँ। 2 जो बच्चे हैं ना, वो हमारे पास हैं। तो वीवर मैं आ चुका हूँ घर, और अभी मैं आपको बच्चे दिखाने वाला हूँ। ये देखें, ये दूध पी रहे हैं, ये देखें, ये 2 बच्चे हैं इसके, ये देखें, मानो पीश पीश पीश, ये देखें मानो। वीवर ये ना कल से कहीं भी नहीं जा रहे, घर के अंदर बैठे हुए हैं, डर से कहीं भी नहीं जाते। ये देखें, और माँ की तलाश में बैठे हैं कि किस वक्त आएगी। एक बच्चा मैंने पकड़ लिया, ये देखें, ये बैठा मेरे पास, इधर मुंह दिखाना मानो। ये देखें वीवर, ये कितना छोटा सा बच्चा है ये देखें। वीवर ये था, यानी कि इसकी जो माँ थी ना, उसको कुत्तों ने मार दिया है। ये 2 बच्चे हैं हमारे पास, एक ये है और एक दूसरा है, जिसकी वीडियो मैंने आपको घर के ना दूध पी रहे थे। अभी मैं इसको पकड़कर बाहर ले आया हूँ। ये ना भी डर रहा है बहुत ही ज़्यादा। ये देखें, ये देखें, यहाँ पर बैठ गए।
ये ना इसे डर रहा है घोड़ी से। वो और छोटा सा बच्चा है ना, वो आवाज़ लगाता है ना, ये डरता है कि कहीं कुत्ता मेरे पीछे ना लग जाए। यार कितने अच्छे बच्चे थे, लेकिन इनकी जो माँ है ना वो मर गई है। अब ना यानी कि ये बहुत ही ज़्यादा परेशान बैठे हैं। ये ना व्यूअर पहले ना कुछ घर से कभी कभी बाहर निकलते थे, ये बिल्कुल भी नहीं निकलता था। वो जो दूसरा था ना वो कभी कभी ना यहाँ तक आ जाता था। लेकिन कल से यानी कि 2-3 दिन जब हो गया ना, इनकी माँ मर गई है, उसके बाद ये घर से बाहर भी नहीं निकल रहे। अब भी यानी कि ये डरा हुआ है। ये देखें यार, देखें ना, माँ माँ होती है इनकी ना व्यूअर। जो माँ थी ना उसका नाम हमने रखा हुआ था मानो। अब हम इसको भी मानो कहते हैं, मानो। चेक करिए व्यूअर, ये है हमारे अनार। ये देखें, इनमें से एक तोड़ते हैं, देख लें माशाल्लाह। ये देखें, ये वाला जो है ना इसको ऐसे ऐसे। तो व्यूअर ये वाला अनार मैंने तोड़ लिया है, अभी खाते हैं इस अनार को। तो व्यूअर अभी ज़ोहर की नमाज का टाइम हो गया है, नमाज पढ़ते हैं। हमें वुज़ू करने की जगह, और ये है हमारी मस्जिद। ये चेक करें, अभी इसका काम कुछ रहता है यानी कि ना मुकम्मल नहीं हुआ, लेकिन नमाज के लिए ना इसकी सही जगह बनी है। पहले इसी जगह पर छोटी मस्जिद थी हमारी, अब हमने इसको बड़ा कर दिया, यानी कि उसे तकरीबन 3 से 4 गुना बड़ी कर दिया। ये चेक करें, ये देख कितना खुला एरिया है इसका, यहाँ तक वुज़ू करते हैं। तो अभी बार मैं बच्चे दिखाने वाला हूँ। ये देख, ओए ये कुत्ती के बच्चे हैं, यहाँ पर इसने ना बच्चे दिए हुए हैं इस जगह पर। ये देखें 6 बच्चे हैं, साथ ही एक मर गया इनका भी। ये देखें, अगर किसी ने लेना है तो फ्री में ले जाओ। ओ बिलो, ये देखें